अस्सलामुअलैकुम। अगर आपको सालों से कफ बन रहा है, बहुत पुराना है, आपको बार बार कफ बन जा रहा है, रोज सुबह सुबह उठते हैं गले में कफ बना रहता है, खखारते हैं, निकालते फिर दोबारा से कफ बन जाता है, बहुत दिनों से इस चीज से आप परेशान है या फिर आप ब्रोंकाइटिस से परेशान है, पुराना है कि आपको बहुत दिनों से कफ बन जाता है, तो इस चीज को दूर करने के लिए बहुत अच्छी इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन आप यूज कर सकते हो। मेडिसिन का नाम है कालीम्यूर 6X। कालीम्यूर 6X को दिन में 2 बार 6 से टैबलेट करके चूस जाएगा, दिन में 2 बार यूज करिएगा, कम से कम 2 महीने तक रेगुलर यूज करेगा। इंशाल्लाह जो भी आपकी कफ भरने की समस्या है वो जड़ से खत्म हो जाएगी। मेडिसिन धीरे धीरे असर करेगी, मेडिसिन यूज करिए, इंशाल्लाह अच्छे रिजल्ट जल्दी देखने मिलेंगे। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे तो अभी मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक दोनों पे फॉलो कीजिए। थैंक यू।